वेलकम टू उदाइस व्लॉग। दोस्तों फर्स्ट व्लॉग देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ ऐसे ही सपोर्ट करते रहना और आपको आगे भी अच्छा कंटेंट्स मिलते रहेगा। तो आज छुट्टी का दिन, तो आज का प्लान कुछ ऐसा है कि पहले तो गाड़ी में पेट्रोल भरवाते हैं, फिर देखते हैं आगे क्या क्या कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों चलते हैं पेट्रोल भरने के लिए। तो आज का मौसम भी काफ़ी अच्छा है घूमने के लिए, और वीकेंड के बाद बाहर निकलने का मज़ा ही कुछ अलग होता है। 5 दिन काम करने के बाद 2 दिन छुट्टी मिलती है तो पूरा एंजॉय किया। फ्रेंड्स अभी आ चुके हैं हाईवे तक, पर यहाँ पे बहुत ट्रैफिक है। अभी कितना टाइम लगेगा पता नहीं पहुँचने में, देखते हैं। तो फ्रेंड्स अभी पेट्रोल भराने आए हैं, चलो पेट्रोल भर लेते हैं फिर मिलते हैं आगे। तो फ्रेंड्स अभी बोरीवली नेशनल पार्क के आसपास पहुँच चुके हैं। अभी हम लोग जा रहे हैं अपने फ्रेंड्स के पेट शॉप पे, तो मिलते हैं वहाँ पे। हेलो फ्रेंड्स, तो अभी आप लोग आए थे बर्ड्स को पानी पिलाने के लिए। कुछ स्पॉट मिलता है क्या देखने के लिए। एक्चुअली मेरे गैलरी में बहुत सारे बर्ड्स आते रहते हैं, तो उनके लिए कुछ पानी रखने के लिए पॉट लेना था। तो हम लोग आए थे हमारे दोस्त के पेट शॉप में। लेट्स सी देखते हैं पॉट मिलता है और शॉप में क्या क्या है वो भी देखते हैं। हेलो दोस्तों, तो कुछ काम आ गया था इसलिए आज का वीडियो कंटिन्यू नहीं कर पाए थे। अभी काम निपटा के आपसे मिलने आए। तो अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और सपोर्ट करो। थैंक यू।